फ्रेंड्स 15 गायों के लिए जो डेयरी फार्मिंग का शेड है मैं आपको दिखाता हूँ आज। तो ये है वो शेड। अभी फ़िलहाल 15 गायों का ये बना रखा है, जिसमें ये कुंडियाँ बनी हुई है फार्मिंग बांधने के लिए। देख सकते हैं आप प्रॉपर स्पेस, और ये चारा काटने की मशीन। बाकी गाय आपको भी दिखा दूँ, ये देख सकते हैं आप। खुद ही छोड़ रखी है इन्हें, देख सकते हैं। ये अभी इसमें पानी पी रही थी। ये शेड है, और ये कंसंट्रेट जो भी पशु आहार है उसका है।